दोस्तों आज हम बात करेंगे एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट के बारे में। एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट काफ़ी पॉपुलर एवं ज़्यादा यूज होने वाला दवा है। यह एक एंटीबायोटिक बैक्टीरियल दवा है। दोस्तों एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट अब हर घर में यूज होता है। इसका मेन फंक्शन है कि यह बैक्टीरिया के ग्रोथ को रोकती है और उसके बाद इन्फेक्शन खत्म करती है। एजिथ्रोमाइसिन के कुछ ब्रांड है जैसे एजिसिप 500, जिथ्रोमैक्स और ऐसी कई कंपनियां हैं। इसका यूज़ है बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए किया जाता है। जैसे मरीज या पेशेंट के कान में सूजन या हो जाती है, कान में दर्द होता है और बच्चों को इन्फेक्शन होने पर उसे बुखार भी आ सकता है। उसको ट्रीटमेंट करने के लिए एजिथ्रोमाइसिन दवा का प्रयोग किया जाता है। और इसके अलावा कान बहना, नाक बहना, सर्दी खांसी होना, ये सारी बीमारियों में भी एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट दिया जाता है। गले में टॉन्सिल होना, ये सब को ठीक करने के लिए भी एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट का यूज़ किया जाता है। ये दवा डॉक्टरों द्वारा प्रिस्क्राइब की जाने के बाद ही लेनी चाहिए। इसका मेन यूज एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट का मेन यूज़ है दोस्तों, जो अब हर घर में यूज किया जाता है। खांसी, बुखार, सांस लेने में परेशानी होती है, अंदर में कफ, जैसे गले में खराश हो जाता है ना, गले में खराश बन जाना, कफ बन जाना और चेस्ट में पेन भी रहता है। गले में खराश होने के बाद चेस्ट में पेन, चेस्ट में दर्द भी होता है। ये सब इसके ट्रीटमेंट के लिए भी एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट का प्रयोग किया जाता है। एसटीडी इन्फेक्शन के लिए भी एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट का यूज किया जाता है। एसटीडी हो गया सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़, इसका इन्फेक्शन वगैरह ये सब के लिए ट्रीटमेंट भी किया जाता है एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट के द्वारा। और टाइफाइड के इलाज के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है दोस्तों। इसका साइड इफ़ेक्ट दोस्तों देखिए, दवा खाने के बाद तो कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में भी जान लेना वो सही रहता है ना। कॉमन साइड इफ़ेक्ट है, कोई ज़्यादा जनरल साइड इफ़ेक्ट है जो, जैसे पेट दर्द देना, विज़न प्रॉब्लम, अर्निंग प्रॉब्लम, ईयर का कान वगैरह में ये सब दिक्कत होती है। इसके अलावा अगर कोई साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत दवा का प्रयोग बंद करें और तुरंत ही अपने डॉक्टरों से मिले ताकि तुरंत फर्दर ट्रीटमेंट किया जा सके। देखिए दोस्तों, ये एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट एजीफोर्ड 250 है, 250 mg का। ये मैन्युफैक्चर्ड हुआ है लिफोर्ड हेल्थ केयर एलटीडी में। ये देखिए कुल मिला के इसका रेट दोस्तों 117 रुपये 80 पैसे पड़ते हैं, जो कि 10 टैबलेट है। देखिए एक टैबलेट तो यूज किया गया है, 4, 8, 2, 10 टैबलेट है, कुल 10 टैबलेट इसमें है। और देखिए इसका मैन्युफैक्चरिंग डेट है 4/2022 है और इसका एक्सपायरी डेट है दोस्तों 3/2023, तो तीसरा मंथ है 2023 तक चलेगा। और कुल 10 टैबलेट रहती है दोस्तों। ये 5 दिन का डोज है। 18 ईयर्स प्लस वाले के लिए ये 5 दिन के लिए डोज है। जिसका 40-50 ईयर्स हो गया और ज़्यादा दिक्कत हो रहा है टाइफाइड वगैरह सब में, तो इसके लिए सुबह शाम ये लेनी चाहिए। और बच्चों के लिए तो दोस्तों ये 250 mg वाला दवा ही हाफ करके देना चाहिए, सुबह शाम करके। जनरली दोस्तों इसका डोज है एजिथ्रोमाइसिन का, लेकिन डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया हो तो इसका डॉक्टरों द्वारा जो बताया गया वैसे ही दवा ले, डॉक्टर से सलाह लेके ही लेना चाहिए ये सब दवा। ये सब डॉक्टर के बिना लेना ही नहीं चाहिए ये सब दवा। और बात रही दोस्तों इसका साइड इफ़ेक्ट वगैरह, तो डायरिया वगैरह होना प्रोटीन सिंथेसिस को बंद कर देता है, ब्रॉड स्पेक्ट्रम जो प्रोटीन सिंथेसिस को बंद कर देती है, जिससे ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव को भी हार्म करती है। ज़्यादा केस में डायरिया का ही हो जाना, क्योंकि पेट के अच्छे बैक्टीरिया मर जाते हैं और कुछ केस में तो हार्ट का भी शिकायत होता है, लेकिन ये कम से कम चांस होता है, कोई घबराने की बात नहीं है दोस्तों। अब इसको कैसे खाना है, खाना खाने के बाद खाना चाहिए या खाना खाने के पहले खाना चाहिए, सबसे बड़ा परेशानी है कि लोगों को ये जानकारी नहीं रहता। इसलिए ये सबसे बड़ी बात है कि आज हम बता ही देते हैं कि इसको खाना खाने के बाद भी खाएंगे तो और अच्छा है, और खाना खाने के पहले भी खाए हैं तो दिक्कत नहीं है, लेकिन खाना खाने के बाद ही खाना चाहिए, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। और इसका देखिए जब भी दवा ले दोस्तों, देखिए इसका ये फिक्स है कि
दवा एकदम लिमिट डोज के अनुसार ही लेना होगा। कहीं ये 5 दिन का है तो 5 दिन रेगुलर लें। 5 दिन में 2 दिन लिए, 3 दिन छोड़ दिए तो इसमें आपका अंदर में जो बैक्टीरिया बना हुआ है वो ख़त्म नहीं हो पाएगा। इसलिए ये लगातार 5 दिन ही लें, बीच में दवा ना छोड़े। 3 से 5 दिन का ये डोज देता है, बीच में छोड़े ना, क्योंकि डायरिया होने का ज़्यादा चांस हो सकता है। इसलिए इसका ज़्यादा यूज गले में खराश है इसके लिए किया जाता है, टाइफाइड वगैरह में भी किया जाता है दोस्तों। ये एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट है, डॉक्टरों की सलाह के बिना ना लें। 250 mg का है, ये 500 mg में भी आता है, बच्चों के लिए भी आता है 250 mg में। उसी को देखिए, एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट लिफोर्ड का है, अच्छी कंपनी है, अच्छी कंपनियों में आता है। ये हर घर में होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि इसका यूज काफ़ी अच्छा होता है, काफ़ी अच्छा काम करता है, तुरंत असरदार होता है। और इसका गले में इसका बस गले में खराश वगैरह जो होता है उसके लिए है। ये बैक्टीरियल अथी है, बैक्टीरियल डिजीज़ के लिए है, इसलिए इसका यूज करें। धन्यवाद दोस्तों, लाइक एंड सब्सक्राइब करें माई चैनल को। थैंक यू।